फाग होली का उत्सव सिर्फ रंगों का खेल नहीं है, बल्कि दिलों की दूरियां मिटाने का एक जरिया भी है। गांव की चौपाल पर फाग की टोली जमी हुई थी। ढोलक की थाप और मंदिरों की झनकार से पूरा वातावरण गूंज रहा था। सब ओर होली है का शोर था, लेकिन गांव के किनारे बने एक छोटे से पुराने मकान में सन्नाटा पसरा था। वहां रामू काका अपनी पुरानी खाट पर लेटे हुए कुछ सोच रहे थे। रामू काका का अपने इकलौते बेटे सुमित से 5 साल पहले झगड़ा हुआ था। बात छोटी सी थी, पर अहंकार की दीवार इतनी ऊंची हो गई कि सुमित शहर जाकर वहीं का होकर रह गया। 5 सालों में न कोई चिट्ठी आई, न कोई फोन। गांव वाले फाग गाते हुए जब काका के घर के सामने से गुजरते तो काका अपनी आंखें फेर लेते। उन्हें लगता कि रंगों की खुशियां अब उनके नसीब में नहीं है। दोपहर का समय था। काका घर के आंगन में अकेले बैठे थे। तभी दरवाजे पर एक हल्की सी आहट हुई। काका ने बिना मुड़े कहा, भाइयों, आज मेरी तबीयत ठीक नहीं है। किसी और के घर जाकर फाग खेलो। तभी एक नन्ही सी आवाज आई, दादाजी, क्या आप मुझे भी मना कर देंगे? काका चौंक कर पीछे मुड़कर के देखे तो सामने एक 5 साल का छोटा बच्चा खड़ा था, जिसके गालों पर गुलाबी गुलाल लगा था। उसके पीछे सुमित और उसकी पत्नी सर झुकाए खड़े थे। सुमित की आंखों में आंसू थे। सुमित दौड़कर काका के पैरों में गिर पड़ा। उसने बस इतना कहा, पिताजी, इस फाग पर अपना ये कोरा आंगन और अपना मैला मन लेकर आया हूं। क्या आप मुझे अपने रंग में नहीं रंगेंगे? काका का कठोर चेहरा पिघल गया। उन्होंने कांपते हाथों से सुमित को उठाया और गले लगा लिया। सालों का जमा हुआ मौन आंसुओं के साथ बह गया। काका ने पास रखी गुलाल की थाली उठाई और सबसे पहले अपने पोते के चेहरे पर रंग लगाया। फाग के रंग तभी गहरे चढ़ते हैं जब मन का मैल धुल जाए। असली होली वही है जहां गिले शिकवे मिटाकर अपनों को गले लगाया जाए। बदल गई है फिजा। आज एक नई बात हो गई। बरसों की सूखी आंखों में खुशियों की बरसात हो गई। अहंकार का गुलाल उड़ा तो दिल का आंगन साफ हुआ। जब फाग के बहाने से ही सही, अपनों से मुलाकात तो हो गई। रिश्तों की दीवारें ऊंची थी, पर फाग का रंग गहरा निकला। नफरत की उस पुरानी धूप पर प्यार का साया ठहरा निकला। सिर्फ चेहरे नहीं रंगे जाते इस पावन त्योहार में, अधूरे मन भी मिल जाते हैं जब डूबे हो परिवार में। आज की यह हमारी कहानी कैसी लगी, कृपया कमेंट करके जरूर बताएं और हमारे परिवार का हिस्सा बने। धन्यवाद। सर्वे भवन्तु सुखिनः।